धन धन जगत गुरु सत गुर अवदास महाराज जी की गुरु प्यारी जय और पवित्र शब्द में धन धन जगत गुरु सतगुर अवदास महाराज जी समुची मानवता को पावन और पवित्र उपदेश बख्शिश करते हैं कि जो जीव सत्य के मार्ग पर चलता है परमात्मा का सिमरन करता है प्रभु की भक्ति करता, करता है वे है विवादों में, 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 में कर्म, कर्म कांडों में, में और वह भरम में नहीं, नहीं, नहीं पड़ता जी, सत्य, सत्य के ऊपर चलने वाला जी, जी, जी किसी विवाद, विवाद में, में नहीं पढ़ना, पढ़ना चाहता और तो सास संगत जी खासकर उन लोगों के साथ जिनको अपने ऊपर अहंकार है अपने पैसे के ऊपर अपने ज्ञान के ऊपर और ऐसा जो इंसान, जो इंसान है जो परमात्मा की भक्ति करता है वो हर प्रकार के विवाद से दूर रहता है और किसी फालतू के, के विवाद में नहीं पड़ता झगड़ों में नहीं पड़ता वो तब, तब ही, ही बोलता है साध संग जी जब उसे सत्य का प्रचार करना हो सत्य का प्रकाश करना हो वहम भरम अडंबर प्रखंड और अज्ञानता में फंसे हुए लोगों, लोगों, के, लिए, लोगों तो के लिए ऐसा जो जीव है तब ही बोलता था। था। है जो अहंकारी लोग हैं इनसे वो दूर ही रहता है किसी झगड़े में नहीं पड़ता जी ऐसा झगड़ा जिसको करने का कोई फायदा ही नहीं होता तेरा जना को बोले बोल बोल अपनी भगत क्यों खोले थेक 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 जी, जी समझाते सम्झा हैं कि हे प्रभु जी, प्रभु जी, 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 जी आपका, आपका सेवक बोल बोलकर भक्ति क्यों प्रकट करे और लोगों को क्यों बताए कि मैं परमात्मा का भगत हूं जैसे सात जी जब सूर्य उदय होता है जब सूर्य उगता है ना तो सूर्य का प्रकाश ही बता देता है कि सूर्य आ, आ गया है, है उदय हो गया है, है। जब, जब फूल खिलता है, है उसकी, उसकी खुशबू से ही पता, पता लग जाता है कि जो फूल है वो खिल गया है, है। उसको बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि मैं खिल गया हूँ इसी प्रकार सदगुरु जी समझाते हैं कि आपका भगत बोल बोल कर भक्ति क्यों प्रकट करे कि मैं भक्ति करता हूँ सत्य के मार्ग पर चलता हूं आपका, आपका सेवा सम्मान ना, ना करने ना वाले लोगों के आगे ऐसे जीव, जीव, जीव जो अहंकारी हैं है, जो विवादों में पड़े रहते, रहते हैं है, जो, अपने जो अपने आप पर अहंकार करते, करते हैं अपने है, ज्ञान पर, पर अपने शरीर पर पैसे पर ऐसे लोगों से महाराज जी फरमाते हैं जो प्रेमा भक्ति वाले इंसान हैं वो दूर ही रहते हैं और जो जीव को गलत रास्ते पर लगा रहे हैं भटका रहे हैं ऐसे है। लोगों, के, लोगों सामने के सामने आपका आप जो, जो, जो भगत, भगत है, है वो प्रेमा, प्रेमा भक्ति क्यों प्रकट करे तेरा जन का हे को, को बोल, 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 बोल बोल अपनी भगत क्यों खोलै कि परमात्मा जी आपका सेवक बोल बोल कर भक्ति क्यों प्रकट करें और ये सत्य है साधसंग जी जब भी कोई संत महापुरुष पैदा होता है जब भी जब कोई सत्य के, के, के मार्ग पर चलता है उसे बताने, बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि मैं सत्य के मार्ग, मार्ग पर चल रहा हूँ ये, ये जो इंसानियत है, है ये जो जीव है ये जो संसार है सबको पता लग जाता है कि कोई महान पुरुष है जो सत्य के मार्ग पर चल रहा है कोई ऐसा जीव है जो परमात्मा का सिमरण करता है कोई ऐसा, कोई ऐसा जीव, जीव है सात संग जी, जी, जी जो वहम तो भरम अडंबर पखंड को छोड़कर परमात्मा के साथ, साथ, साथ साची प्रीत लगा रहा है बोलत बोलत बड़े बयादी बोल अ बोल को पकड़ बोल बोल को खाई आगे सदगुर रविदास महाराज जी समझाते हैं कि संगत जी व्यर्थ बोलने, बोलने से ना झगड़ा बढ़ जाता है जो झगड़ा है, है वो बढ़ता है इस प्रकार, प्रकार बोलने से जीव व्यर्थ बोल जाता है और व्यर्थ बोलने वाला जीव अधिक ना बोलने वाले जो कम बोलता है प्रभु के दास पर क्रोधित होता है और सात संगत जी ये संसार की रीत है जो कमजोर है जो कम बोलता है और जो सात संगत जी विवाद में नहीं पढ़ना चाहता ऐसे लोगों लोग के ऊपर जो अहंकारी अहंकार करने वाले जो लोग जो हैं, हैं वो हावी हो जाते, वो जाते हैं बोलत बोलत बड़े, बड़े बोल अबोल जाए कि सत्संग जी फालतू बोलने से झगड़ा बढ़ता है लड़ाई पैदा होती है झगड़ा पैदा होता है और और आगे निकल जाता है इसी प्रकार जो कम बोलने वाले जीव हैं सात जी जो सिर्फ जरूरत के अनुसार बोलते हैं जो सिर्फ सत्य, सत्य ही, बोलते ही बोलते हैं परमात्मा के प्यारे के यारे, यारे, यारे। और सात संगत जी जो ज्यादा बोलने वाले, वाले अहंकारी लोग हैं वो ना बोलने वाले जीवों पर अत्याचार करते हैं उनसे विवाद करते हैं उनसे उलझने की कोशिश करते हैं और साधु संगत जी जो प्रभु का भक्त है भक्ति में लीन रहता है वो अपना जो सत्य का कार्य है वो करता रहता है और वो सिर्फ जरूरत के अनुसार ही बोलता है व्यर्थ बोलने, बोलने वालों के वालों शब्द दूसरों, दूसरों को कष्ट देते हैं।, हैं भाव विवाद पैदा, पैदा होता है साध संगत जी जब भी हम फालतू बोलते हैं जब भी हम व्यर्थ बोलते हैं इससे झगड़ा ही पैदा होता है तो सतगुरु जी समझाते हैं कि जीव जितनी जरूरत है उतना ही बोल और जब भी बोल ऐसा बोल के सुनने वालों को अच्छा लगे जो सामने वाला है सास संगत जी उसको अच्छा लगे मिला संत कुछ सुनिए कहिए मिला जी गुरबाणी का फरमान है का अगर, अगर हम रस्ते हम में जा रहे हैं कहीं पर भी अगर कोई संत महापुरुष गुरमुख प्यारा मिल जाए तो उसकी जो सत्संग है उसके जो वचन है प्रवचन है वो हमें सुनने चाहिए मिला संत कुछ सुनिए कहिए और सा संगत जी अगर मन में कोई शंका, में कोई शंका हो, हो, हो कोई सवाल हो, हो वो उस गुरमुख से उस साधु से उस संत से, से, से पूछना चाहिए ये गुर्बानी गुर्बानी का फरमान है। संत कुछ सुनिए कहिए। और आगे गुरबाणी का फरमान है मिले असंत मस्त कर रही है कि सात संगत जी अगर कोई ऐसा खोटा पुरुष मिल जाए जो असंत है जो झूठ के मार्ग पर चलता है जो साधु संत से विवाद करता है जिसके बुरे कर्म हैं है। ऐसे, ऐसे लोगों के सामने सात संगत जी जो झगड़ा पैदा करते हैं, हैं। जो, जो, विवाद जो विवाद पैदा, पैदा करते, करते हैं।, हैं इन लोगों के सामने हमें, हमें चुप, चुप ही रहना रही चाहिए और सात संगत जी जो व्यर्थ बोलने वाले लोग हैं जो अहंकारी लोग हैं ना सात संगत जी उनसे आप कितना भी विवाद कर लीजिए आप उनको कितना भी समझा लीजिए वो समझेंगे नहीं जो आपका विरोध करते हैं जो आपके, आपके खिलाफ खड़े हो जाते हैं हैं ना साध वो कहते कि जो के दुश्मन होते हैं, हैं। साधु संतों के साथ संगत जी कोई दुश्मन नहीं, नहीं होते जो सत्य के मार्ग पर चलने वाले जीव हैं ना साध संगत जी वो सबका भला ही मानते हैं चाहे कोई उनसे प्यार करे चाहे, चाहे कोई उनका तिरस्कार करे, करे चाहे, चाहे कोई उनका अपमान अप करे सतगुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं जो साधु है जो परमात्मा के सेवक हैं वो सबका भला मांगते हैं क्योंकि उनको सब में परमात्मा दिखाई देता है सब गोविंद है सब गोविंद है गोविंद बिन नहीं कोई सब में हर है हर में सब है हर अपन और ये सत्य है सात जी जितने भी महान पुरुष हुए हैं गुरु हैं सतगुरु हैं जब भी उन्होंने भी ने मांगा परमात्मा से सबके सब लिए मांगा और जब भी उन्होंने परोपकार किया, किया साथ जी सबके सब लिए किया ऐसा चाहूं राज में जहां मिला है सबन को अन्न छोट बड़े सब संबसैर सैर अवदास प्रसन्न बेगमपुरा शहर को नाओ दुख अंदो नहीं तैठाओ पर का बुरा ना रखो चीत तुमको दुख नहीं पाई मी सात संगत जी ये गुरबाणी का फरमान है अगर हम सबके सब लिए अच्छा मांगे अच्छा परमात्मा से, से। सबके सब सब लिए भजन, भजन बंदगी मांगे उनके लिए खुशियां मांगे जो परम आनंद है वो परमात्मा से मांगे सबका भला मांगे तो गुरबाणी फरमाती है कि हे जीव जो सबका भला मांगता है परमात्मा उसका बुरा कभी होने ही नहीं देता क्योंकि सात संग जी सबका भला वही मांगता है जिसने अपने अंदर से परमात्मा की खोज कर ली जिसको, जिसको पूरा गुरु मिल गया हो जिसको जिसके पास गुरु का ज्ञान हो, बोलत बोलत बोल बोला, बोला, बोल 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 जाई, को को सात संगत जी ज्यादा बोलने से विवाद पैदा होता है झगड़ा पैदा होता है और जो अहंकारी लोग हैं आप उनको कितना भी समझा लीजिए सासंग जी उन्होंने आपकी बात को नहीं मानना ये हमारा ये फर्ज बनता, बनता है कि हमारे सामने, सामने जो भी, भी हमारे साथ विवाद भी करे, करे, करे एक, एक बार सात संगत जी हमें सत्य के बारे के के में, में जरूर बताना कि हे जीव जिस, जीव जिस रस्ते पर तू चल रहा है ये गलत है अहंकार करना वह भरम अडम्बर प्रखंड लालच द्वेष बुरे काम करना यह सब व्यर्थ है तू सत्य के मार्ग पर चल पर प्रसाद संगत जी अगर वो सुनने के लिए तैयार नहीं है तो सास संगत जी हमें, हमें चुप ही रहना, रहना चाहिए एक बार हम, हम समझा दे दें कि तेरा, तेरा जो रास्ता है, है वो बहुत बुरा इसके जो प्रणाम हैं बहुत गलत होते हैं पर सात संगत जी हम बार बार समझाएं, भी फिर भी वो ना समझे तो सतगुरु जी प्रमाते हैं अगर सामने वाला हमारा विरोध करे, हमसे बहस करता है सास संगत जी तो इससे झगड़ा ज्यादा हो जाता है तो जो आपके बोल है ना सास संगत जी वो व्यर्थ चले जाते हैं क्योंकि आपका जो, जो तिरस्कार करने, करने वाला अपमान करने वाला आप कितना भी, भी समझा लीजिए सात संगत जी उसने, उसने मानना ही नहीं है बोले ज्ञान और बोले त्यान बोले वेद बड़ाई और मैं तर तर जब ही बोले ही मूल गवाई सात्संगत जी आगे, आगे सतगुरुदास महाराज जी समझाते हैं, हैं कि जब भी जीव झूठे अहंकार में ज्ञान, ज्ञान की बातें बात करता है।, है और बोल-बोल तो कर वेदों वेदो और शास्त्रों की उपमा करता है और सच्चाई को हृदय में छुपाकर जब बोलता है ना सात्संगत जी तो जो विवाद है वो मूल से बहुत दूर चला जाता है बोले ज्ञान और बोले ध्यान बोले वेद बड़ाई उर्मे तर तर जब, जब ही बोले तब, तब ही मूल गवाई के साथ जी, जी कोई कितना भी धार्मिक किताबें पढ़ ले कोई कितना, कितना भी ज्ञान प्राप्त कर ले पर सतगुरु रविदास महाराज जी समझाते हैं जब हम होते तब तू नहीं अब तू ही मैं नहीं के हे जीव जब तक तेरे मन में अहंकार है जब तक तेरे मन में सात संगत जी ईर्खा है द्वेष है अहंकार है वो परमपिता परमात्मा आपको मिल ही नहीं सकता जब, जब हम जब होते तब तू नहीं के, के परमात्मा जी जब तक, तक मेरे में अहंकार है आप नहीं मिलते।, मिलते और जब जीव गुरु जी, के दिखाए मार्ग पर चल कर अपने अंदर से अहंकार को खत्म कर लेता है सात जी जब इसे एक बार सत्य की प्राप्ति हो जाए जब इसे वो परम पिता परमात्मा मिल जाए फिर जो अहंकार है वो हमेशा के लिए खत्म हो जाता है जब हम होते तब तू नाही अब तू ही में कि साध जी जब तक अहंकार है परमात्मा नहीं मिलता और जब परमात्मा मिल जाता है फिर अहंकार का कोई काम नहीं रह जाता पुत्र कलत्र का करे अहंकार ठाकुर लेखा मंगण के साथ संग जी हमें किसी भी चीज पर अहंकार नहीं करना फिर चाहे वो हमारा शरीर हो पैसा हो ज्ञान हो हमारा घर परिवार हो बच्चे हो जायदाद हो किसी, किसी, बर, बर, किसी चीज़ चीज़ पर किसी भी चीज पर सदगुरु जी फरमाते परमाते हमें अहंकार नहीं, नहीं करना, करना है सब कुछ सब परमात्मा परमा का दिया का का है बोल तो नहीं नहीं बोल समझ जब बुझी तब काल सहत सब खाई सात जी, जी आगे सतगुरु अवदास महाराज जी समझाते हैं कि जब कि तक, जी तक, तक जी विवाद कर बोल, कर बोल बोल कर दूसरों को समझाता है तब तक हे भाई समझ नहीं आती बोल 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 है और समझावे तब लग समझ नहीं रह पाई कि जब तक इसके मन में अहंकार है ये दूसरों को समझाता है और सात जी तब तक उसे भी समझ नहीं पड़ती और दूसरों को भी नहीं पड़ती परंतु जब वही इंसान प्रेमा, प्रेमा भक्ति से।, से, से, से अपने, अपने सत्य के मार्ग को, मारे जान, लेता है। है। के को जान, जान लेता है गुरु के मार्ग को जान लेता है और जो सार है है उसको ग्रहण कर लेता तो जीव के साथ सबको अपने अधीन कर लेता है मन जीते जग जी और सात संगत जी जब कोई इंसान सच्चे गुरु का हो जाता है ना सा जोरी तुमसे जोर अवर संगतोरी मोहे जम ड न ला गई सर्व जंजाल के साथ संगत जी जब हम सारे जंजालों को छोड़ देते हैं और जी जब हमारे हृदय में प्रेमा भक्ति पैदा होती है अपने गुरु के प्रति परमात्मा के प्रति और जब प्रेमा भक्ति से हम लोगों को समझाते हैं सास संगत जी फिर समझ पड़ती है जिसके दिल में जिसके मन में अहंकार हो आप उसको कितना भी समझा लीजिए वो सुनने को तैयार ही नहीं, नहीं होता और, और इस संसार में तो ऐसे भी, भी लोग भी हैं सा संगत जी जो परमात्मा को भी नहीं, नहीं मानते जो गुरुओं का निरादर करते हैं, हैं अपमान करते, हैं, करते हैं।, हैं।, हैं बहुत सारे जीव हैं सात जी बोल गुरु और बोल चेला बोल बोल जाई कह रवदास थकत बयो जब ही तब ही परम निध पाई सासंगत जी आगे सद्गुरु रविदास महाराज जी समझाते हैं, हैं कि जब, जब गुरु और शिष्य ब्रह्म विचार करते हैं, हैं। तब शिष्य को गुरु, गुरु के वचनों पर पूरा भरोसा हो जाता हो हो है।, है और धन धन जगत गुरु सद्गुरु रविदास महाराज जी फरमाते हैं जब जीव व्यर्थ के विवादों को छोड़कर गुरु के वचनों पर भरोसा करता है प्रभु की भक्ति में लीन होता है सत्य के मार्ग पर चलता है तब तो परम तत्व तो तो भाव, भाव मुक्ति को प्राप्त कर, कर लेता है ले गुरु और ले बोल बोल चेला, बोल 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 चेला बोल बोल परतित जाई ही तब ही पवित्र शब्द में धन धन जगत गुरु सदगुर अवदास महाराज जी हमें यही समझा रहे हैं कि सात जी हमें किसी भी विवाद में नहीं पड़ना क्योंकि विवाद जो है वो अहंकार के कारण पैदा होता है और जब, और जब हम, हम हमारे जब मन, मन में मन अहंकार मन है तो भक्ति तो कैसे, कैसे हो सकती है, है? जब हम होते तो तब तू, नाई, अब तू ही मैं नाई, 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 तो साफसंगे साफसंगे जी अंदर प्रेमा भक्ति लाई हर इंसान में परमात्मा की ज्योत देखी सब में हर है हर में सब है हर अपनो जिन जाना और सात जी अगर कोई बुरा इंसान है आपसे झगड़ा करता है आपसे विवाद करता है तो गुरबाणी फरमाती है आप चुप ही रही है आप उसको, आप उसको कोशिश कीजिए की की समझाने की, की ना समझे तो, तो हमें चुप ही रहना, रहना चाहिए साथ संग जी हमें, हमें विवाद, विवाद में नहीं पड़ना यही आज, आज की गुरबाणी का, का फरमान है।, है बोलत बोलत, बोलत बड़ा बयादी बोल अबोल जाई बोल बोल अबोल को पकड़ बोल बोल को खाई कि साथ संग जी अहंकारी इंसान के साथ बोलने से उसके साथ विवाद करने से झगड़ा और ज्यादा बढ़ जाता है और फिर जो, जो मानसिक तनाव बनता है सत्संगत जी जो, जो हमें भक्ति से, से दूर ले जाता ले है।, है हम सतगुरु दाद महाराज जी के बच्चे, के बच्चे हैं हमें किसी विवाद में नहीं, नहीं पड़ना और सत्संगत जी जो भी इंसान सत्य के मार्ग पर चलता है उसे बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि मैं सच हूं मैं सत्य के मार्ग पर चल रहा हूं जैसे सूरज को जरूरत नहीं पड़ती कि मैं आ गया हूं मैं उदय हो गया हूं मेरा प्रकाश आ गया, आ गया है, गया है। उसका, उसका प्रकाश, प्रकाश ही बता देता, बता देता है, है कि सूरज उदय हो गया है उसकी, गया उसकी जो गर्मी है सात जी के जो फूल है वो खिल गया है इसी प्रकार हमें किसी विवाद में नहीं पड़ना हमें किसी को बताने की जरूरत नहीं है कि हम सत्य के मार्ग पर चल रहे हैं सात संगत जी ਬਹੁਤ ਹੀ ਭਾਗਿਆਸ਼ਾਲੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਅਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਜੈਸੇ ਗੁਰੂ ਮਿਲੇ ਹਨ ਔਰ ਹਮੇ ਜੀਵਨ ਕੈਸੇ ਸੱਤੈ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿਆ ਤੂੰ ਸੋਇ ਜਾਗੇ ਆਨਾ ਤੈ ਜੀਵਨ ਜਗ ਸੱਚ ਕਰ ਜਾਣਾ ਔਰ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਮੇ ਸਤਗੁਰੂ ਅਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਜੀਵਨ ਜਾਂਚ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜੀਵਨ ਕੋ ਕੈਸੇ ਦੰਨੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਾత్సੰਗ ਜੀ ਕਹਿ ਰਵਦਾਸ ਸਵੇ ਜਗ ਲੁੱਟਿਆ ਹਮ ਤੋ ਏਕ ਰਾਮ ਕਹਿ ਛੁੱਟਿਆ कि सत्संग जी, जी जो सारा संसार सारा है, है वो लुट, वो लुट रहा है।, है कोई, कोई, कोई वहम भरम में, में कोई अडंबर में, में कोई पखंड में कोई अहंकार में कोई नशे में और सदगुरु जी फरमाते हैं मैं तो अपने अंदर बैठे उस एक परमपिता परमात्मा के साथ जुड़ गया हूं कह रवदास सबे जग लुटिया हम तो एक राम कह चुटिया और इस भवसागर से मैं पार हो गया हूं तो जी जो भी इंसान, जो भी इंसान अपनी अंदर, अंदर बैठे उस पिता परमात्मा के, के साथ जुड़ जाता है वो इस भव सागर से पार हो जाता है हर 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 नारे, हर नारे, हर नारे, हर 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 सिमरत जन गए निस्तर तरह के जिसने भी परमात्मा का हर हर सोहंग सतनाम का नाम जपा वही सात संग जिस भव सागर से पार हो रहा है प्रभ जियो खसमा ना कर प्यारे ना बुरे पले हम थारे और साथ जी हमें हमेशा हमें ये ही अरदास बेनती करनी है और साथ जी जितनी निमानता हमारे मन में मन होगी जितना हम अहंकार से दूर रहेंगे उतना ही परमात्मा के नजदीक जाएंगे और साथ जी हमें कोशिश करनी है सत्संगत मिल रही है माधो जैसे मधुमक्खी कि हमें सत्य के साथ जुड़कर रहना है बैकुंठ बैक भी उसे, उसे आख दे जहां होते, होते सत्संग के, सासंग के, सासंग के साथ संग जी हमें सत्संग के साथ जुड़ना है और सतगुरु जी फरमाते हैं कि हे इंसान जहां पर सत्संग होते हैं ना वही बैकुंठ धाम बन जाता है तो आइए सात संग जी वह भरम अडंबर पखंड को छोड़कर और जो फालतू के विवाद है ना उनको छोड़कर हम सत्य के मार्ग पर चलें हम जो रास्ता गुरु रविदास महाराज जी महाराज जी दिखा रहे हैं, हैं उस रास्ते तो पर चलने की कोशिश करें, करें हाथों से किरत कमाई करें, करें, करें जो, जो स्था स्था ने हमें समझाया है, अपनी जिम्मेवार निभाए बच्चों के प्रति माता पिता की सेवा और जिम्मेवार निभाते निभाते सांग जिस जीवा से परमात्मा का सिमरन करना है बच्चों को अच्छी शिक्षा दीजिए यही बाबा साहब का पहला उपदेश था पढ़ो और सतगुरु जी भी यही फरमाते हैं माधो अविद्या हि बबेक विवेक दीप मली सत विद्या को पढ़ा प्राप्त करे सदा ज्ञान रविदास कहे बिन विद्या नर को जान जान कि सत्संगत जी शिक्षा के बगैर हम कुछ भी नहीं हैं आप अपने बच्चों को खूब पढ़ाई अच्छे स्कूल कॉलेज में भेजिए बड़े होकर वो बड़े-बड़े ऑफिसर बने बिजनेसमैन राजनीति में आए कामयाब हो सत्संगत जी और जुड़ो बाबा साहब का दूसरा प्रक्षेप सत्संगत मिल रही है माधो जैसे मधु मखीरा के हे जीव सतगुरु अवदास महाराज जी फरमाते हैं कि तू सत्य, सत्य के साथ ऐसे जुड़ जैसे मधुमक्खियां आपस में मिलकर रहती हैं और साथ संगत जी ये उपदेश इस धरती पर रहने वाले हर इंसान को सतगुरु अवदास महाराज जी ने दिया है क्योंकि हम सबकी जरूरतें एक जैसी हैं तो साथ जी हम अलग अलग संघर्ष क्यों कर रहे हैं ये इतना भेदभाव क्यों है हर किसी, हर किसी को अपने बच्चों, बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा चाहिए, चाहिए हर किसी को, को अपने बच्चों के लिए अच्छा रोजगार चाहिए अच्छा खाना चाहिए और अच्छा इन्वायरमेंट पानी चाहिए और बीमार होने पर सास संगत जी परमात्मा सबका भला करे बीमार होने पर अच्छे हॉस्पिटल चाहिए जब हमारी जरूरतें एक जैसी हैं तो हम अलग अलग क्यों संघर्ष कर रहे हैं सत्संगत मिल, मिल रही है माधो जैसे, जैसे मधुमक्खी रखे हम सत्य के साथ, के साथ ऐसे मिल जाएं जैसे, जैसे, जैसे मधुमक्खियां रहती हैं संघर्ष करो प्रादीनता पाप है जान लियो रमीत रविदास दास प्रादीन सो कौन कर है प्रीत ऐसा चाहूं राज में जहां मिले सबन को अन्न छोट बड़े सब संब से रविदास रह प्रसन्न के राज लेके आना है सात जी कोई बड़ा ना हो कोई छोटा ना हो कोई तो वहम भ्रम अडंबर पखंड ना, ना हो जात पात ना हो और साथ संग हर इंसान को पेट कोई, कोई भी, भी खाली पेट ना रहे सबको साथ संग भर पेट खाना मिले ऐसा राज और ऐसा राज तभी ही आ सकता है जब हम सदगुरुदास महाराज जी की पावन पवित्र गुरबाणी के अनुसार अपने जीवन को ढालने वहम भ्रम अडंबर पखंड से बचकर हम सत्य के मार्ग के साथ जुड़े साथ संग क्योंकि जिस परमात्मा को हम धार्मिक स्थानों पर नदियों में पहाड़ों में ढूंढ रहे हैं वो सबसे बड़ा जो सत्य है वो हमारे, हमारे अंदर, अंदर ही बैठा ही है।, है और मिलता, और और मिलता क्यों, क्यों नहीं जी हमारे, हमारे अंदर अहंकार है कपट है, है। अंतर, अंतर, अंतर मैल, मैल लोभ है, है।, है बाहर नाव का निर्मल नाम जपो सत गुरमुख अंतर की गत का बाहर ढूंढत बहुत दुख पाओ कर अमृत कट माहिजियो की सांग जी वो पावन पवित्र अमृत हमारे अंदर है और हम तो क्या, क्या कर रहे कर हैं? हैं, हैं उस, उस अमृत को बाहर ढूंढ रहे हैं आइए सात संगत जी जो आज, आज का पावन पवित्र शब्द, शब्द है हमें यही सिखा रहा है कि सात संगत जी हमें किसी से विवाद नहीं करना ना ही किसी झगड़े में पड़ना है हमें हमेशा सच ही बोलना है और सात संगत जी अगर कोई झगड़ा करता है तो उसके सामने हमें विवाद नहीं चुप ही रहना चाहिए क्योंकि जो अहंकारी लोग हैं ना जी आप उनको कितना भी समझा लीजिए उन्होंने नही नहीं समझा और हमें नफरत नहीं करनी सास्थ उनके, उनके साथ परमात्मा से अरदास बेनती करनी सास्थ सास्थ है, है, है कि इस इंसान को भी परमात्मा सतबुद्धि दे ये भी सत्य के मार्ग पर चले ये भी वहम भ्रम अड़ंबर प्रखंड छोड़कर नशे को छोड़कर अहंकार को छोड़कर परमात्मा का स्मरण करे सत्य का मार्ग चुने ंगत so, जी आज, आज की इतनी की, की कि कि प्रवान की कीजिए गुरु वाले बनिए गुरुओं से, से गुरु मंत्र लीजिए और जो गुरु गुरु मंत्र दे उसकी कमाई कीजिए जब हतना सो कर कार राम मिले घर आए कर कह रवदास विचार और सात संगत जी जो हाथों से कीर्त कमाई करता है और जीबा जीवा से परमात्मा का, का सिमरन करता है वो सारी दुनिया का मालक हमें उस इसी, इसी शरीर में से में मिल, से मिल से जाना, जाना है, है। उसको, उसको कहीं, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती ऐसा इंसान अपने अंदर से ही खोज कर लेता है कर यान की आस ते दो जक जाएंगे सतपाख रवदास ਤੇ ਨਰ ਦੋਜਕ ਜਾਈਂਗੇ ਸਤਿ ਪਾ ਕੇ ਰਵਦਾਸ ਜਪੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਪੈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਧਨ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ